हमें शब्दों का इस प्रकार चयन करना चाहिए कि जो शब्द हम सुन ना सकें वो दूसरे को कैसे कह दें। और शब्दों की पीड़ा किस प्रकार होती है, इतिहास हमारे सामने साक्षी है कि महाभारत का युद्ध भी कुछ शब्दों के माध्यम से ही हुआ। तो कुछ अंशों को मैं एक कविता के माध्यम से पिरोता हूँ और आपके सामने रखता हूँ। कविता का शीर्षक है शब्दों की महिमा। कि हर शब्द को तोलकर मुखवाणी पर लाना चाहिए। हर शब्द को तोलकर मुखवाणी पर लाना चाहिए। आहत ना हो पर भावना, उपहास ना होना चाहिए। महाभारत हुई थी द्रौपदी के सामान्य परिहास पर। महाभारत हुई थी द्रौपदी के सामान्य परिहास पर। अंधे का पुत्र अंधा घाव दे गया इतिहास पर। मैत्री की फुलवारी में द्रुपद द्रोण का मान गिराते हैं। मैत्री की फुलवारी में द्रुपद द्रोण का मान गिराते हैं। गुरु दक्षिणा मांग द्रोण मित्र का मान मर्दन कर जाते हैं। संकल्प शब्द रह जाते हैं, दंभी पैरों में शीश नवाते हैं। संकल्प शब्द रह जाते हैं, दंभी पैरों में शीश नवाते हैं। पार्थ का मान बढ़ाने को केशव स्वयं सारथी बन जाते हैं। केशव स्वयं सारथी बन जाते हैं। शब्दों का जाल बना दुर्योधन शकुनी संग ढलाता है। शब्दों की प्यारी स्याही में माधव बुआ के वचन बंध जाता है। 100 गुनाहों तक माफ करूंगा, करुणा धर धर गाएगी। 100 गुनाहों तक माफ करूंगा, करुणा धर धर गाएगी। लांग गया जो सीमा, रूह शिशुपाल की यमपुरी के दर्शन पाएगी। शब्दों के कारण ही 3 लोक के स्वामी ग्वाला बन जाते हैं। कि शब्दों के कारण ही 3 लोक के स्वामी ग्वाला बन जाते हैं। प्रेम के कारण ही माधव विदुर घर रोटी साग खाते हैं। रोटी साग खाते हैं। जीवित रहेंगे 5 पुत्र, दानी कुंती का वचन निभाते हैं। कभी न हारने वाला कौन्तेय मैत्री पर लुट जाते हैं। मैत्री पर लुट जाते हैं। पास से फेंके शकुनी, युधिष्ठिर सुख संपत्ति हारे, लाज शर्म न आई। कि पास से फेंके शकुनी, युधिष्ठिर सुख संपत्ति हारे, लाज शर्म न आई। हार गए नगर गांव खुद हारे, दांव लगाए थे सब भाई। अधिकार मानकर ना समझी में, पर जब पत्नी का दांव लगाया। अधिकार मानकर ना समझी में, जब पत्नी का दांव लगाया। हार गया कुल नारी को, था कुल पर अमिट दाग लगाया। था कुल पर अमिट दाग लगाया। भरी सभा में चीख रही, मर्यादा लांघ गया, था उस पर अधिकार। भरी सभा में चीख रही, मर्यादा लांघ गया, था उस पर अधिकार। भीम क्रोध में बोल रहा, दुशासन छाती का लहू पीऊं, दू छाती पर अटूट प्रहार। हा हा जंघा मेरी बिठला दो, बोल रहा था अभिमानी। हा हा जंघा मेरी बिठला दो, बोल रहा था अभिमानी। जंघा तोड़ूं बीच समर में, कांपे नगरी सुन क्रोध की वाणी। कांपे नगरी सुन क्रोध की वाणी। कि मुंह न दिखाऊं पुरखों को, गर प्रतिज्ञा सफल कर न सका। मुंह न दिखाऊं पुरखों को, गर प्रतिज्ञा सफल कर न सका। कान खोल सुने जग प्राणी, क्रोधाग्नि से पांडुपुत्र की हाहाकार मचा। अपमान देख कर अबला का, हर कोई सभासद में मौन खड़े। अपमान देख कर अबला का, हर कोई सभासद में मौन खड़े। विदुर अकेले भरी सभा में, न्याय नीति से बोल पड़े। पूछ रहे विदुर शिला बनी सभा से, पर कोई ना जाग सका। भरी सभा में अपमानित पुत्र वधू को, अपना ना मान सका। हावी रहा पुत्र मोह,
थे दिग्गज भी आंखें मूंद रहे। हावी रहा पुत्र मोह, थे दिग्गज भी आंखें मूंद रहे। अन्याय सीमा लांग रहा, दुरात्मा अभिमानी थे कूद रहे। शब्दों की गरिमा रहते श्री कृष्ण ही श्रेष्ठ पद पाते हैं। शब्दों की गरिमा रहते श्री कृष्ण ही श्रेष्ठ पद पाते हैं। अग्रज व अनुजों के संग माधव के पैर पखारे जाते हैं। संधि कर पाऊं भाई ना भिड़े भाई से, अंतिम प्रयत्न कर पाऊं। कि संधि कर पाऊं भाई ना भिड़े भाई से, अंतिम प्रयत्न कर पाऊं। श्री कृष्ण कहे मार्ग युद्ध विराम का, कहो तो शांति दूत बन जाऊं। मांगे 5 गांव प्रेम पूर्वक, हठी को समझा रहे। मांगे 5 गांव प्रेम पूर्वक, हठी को समझा रहे। सब थे मौन, अकेले दुर्योधन ही चिल्ला रहे। 5 गांव तो दूर रहे, जा जंगल में डेरा लाएं। 5 गांव तो दूर रहे, जा जंगल में डेरा लाएं। सुई नोक बराबर धरा मुझसे ना लेने पाएं। हठी को समझाने को माधव सभासदों को झांक रहे। हठी को समझाने को माधव सभासदों को झांक रहे। पुत्र मोह में राजसभा को घड़ी घड़ी फिर ताक रहे। माधव की क्रोध ज्वाला, सभा ने देखा रूप निराला। शांति नहीं अब रण होगा, देखेगा प्रलय जग सारा। देखेगा प्रलय जग सारा। कहे चले शांति दूत भरी सभा में, बुद्धिहीन का समय जो आया। दंभी नासमझ दुर्योधन के अमर्यादित शब्दों ने पुरखों का मान गिराया। बांध लो गवाले को, कह सेनापति को आदेश सुनाया। बांध लो गवाले को, कह सेनापति को आदेश सुनाया। माधव ने श्रीहरि रूप दिखाया, सुन्न हो गई सबकी काया। सुन्न हो गई सबकी काया। बीच समर में अक्षोहिणी में सेनाएं चहुं ओर खड़ी। बीच समर में अक्षोहिणी में सेनाएं चहुं ओर खड़ी। मोह की चिंगारी फिर पार्थ के भीतर कौंध पड़ी। कैसे हथियार उठाऊं केशव, खड़े हैं अपने सम्रांगण बीच। कैसे हथियार उठाऊं केशव, खड़े हैं अपने सम्रांगण बीच। कुल विनाशक क्यों बनूं, गांडीव की आज प्रत्यंचा खींच। देखा जब पस्त पार्थ को, माधव थे समझा रहे। सम्रांगण बीच सखा को केशव, जन्म मरण सार बता रहे। जान दिया कर्म प्रधानता का, गीता सुधा बरसा रहे। ज्ञान दिया कर्म प्रधानता का, गीता सुधा बरसा रहे। नारायण रूप में श्री भगवान पार्थ को अविचल मार्ग दिखला रहे। भाई से भाई भिड़ते लड़ते कटते रिश्ते नाते, काल से थरथर कांप रहे। भाई से भाई भिड़ते लड़ते कटते रिश्ते नाते, काल से थरथर कांप रहे। कोई चीख रहे विलाप रहे, प्राण पखेरु पल पल हाँफ रहे। हर किसी ने समर बीच में बस अपने ही खोए। इतिहास देख हरास सभ्यता का, नैनों से झरझर रोए। नैनों से झरझर रोए। बींद चक्रव्यूह को 7 योद्धाओं बीच, अर्जुन सुत अमरता का परिधान धरे। बींद चक्रव्यूह को 7 योद्धाओं बीच, अर्जुन सुत अमरता का परिधान धरे। अल्पायु में ही पार्थपुत्र अभिमन्यु रह इतिहास रचें। अभिमन्यु रह इतिहास रचें। जाने कितनी विधवा बेवाओं से, अनाथों की चित्कारों से, नगर जिले थे चीख रहे। जाने कितनी विधवाओं से, अनाथों की चित्कारों से, नगर जिले थे चीख रहे। रक्त रंजित लाल धरा नजर आ जाए जहां तक, लाशों से किले थे दिख रहे। कैसे कैसे योद्धा खोए, ठुकराई सारी मान मर्यादाएं। कैसे कैसे योद्धा खोए, ठुकराई सारी मान मर्यादाएं।
तार तार रिश्ते नाते, हर ओर छलबल दिया दिखाए। श्री हरि ने महाभारत में बस कर्म की राह बताई। श्री हरि ने महाभारत में बस कर्म की राह बताई। अंत में वही हुआ, अन्याय से बढ़कर दिया न्याय दिखाई। आत्मसम्मान की राह चुनो, दूजों का विश्वास बनो। आत्मसम्मान की राह चुनो, दूजों का विश्वास बनो। शब्दों की सीमा रखो, आदर व सम्मान करो। अपनी वाणी से तुम तीखा ना प्रहार करो। अपनी वाणी से तुम तीखा ना प्रहार करो। आत्ममंथन व परहित के मंसूबों का परिधान धरो। आत्ममंथन व परहित के मंसूबों का परिधान धरो, तो मंसूबों का परिधान धरो। धन्यवाद।